गाड़ी है वजन कर लूँगी इसलिए गाड़ी ना वो सब चलावेगा वो कह रहा है 1 डेढ़ और जान दे वो कह रहा तो मेरे गाड़ी उतरवाइए ये जो पोकला है ये हमारी है पल्ला खरीदी है हमने क्या कर लिया हमने बनानी वीडियो पे जगह की चट बना आगे अरे अपने यहाँ बोल रहे हैं पीछे तो गाड़ी कितने करेंगे वो है 4 किलो